वेलकम टू यूट्यूब चैनल ओफ बेस्ट इंग्लिश क्लासेज जहां प्रतीक सर्ण ने स्पोकन इंग्लिश, इंग्लिश लिट्रेचर और कॉंपिटिशन एक्जाम्स की ग्रामर की अलग-अलग प्लेलिस्ट बनाई हैं इस वीडियो का पूरा फाइदा लेने के लिए इयरफोन्स का यूज़ जरूर करें और फुल स्क्रीन कर HD क्वालिटी में शुरू से अंतर तक पूरा देखें यदि चैनल पर आप नए हैं तो वीडियो पॉस कर पहले सब्सक्राइब करें और बिल बटन पर क्लिक जरूर करें आज हम डिसकस कर रहे हैं आईरिश पॉइट विलियम बटलर यीट्स की लिखी पोयम The Lake Isle of Innisfree इस पोयम में टोटल 12 लाइन्स हैं और 3 क्वाटरेंस हैं ये एक लिरिक है यानि ऐसी पोयम जिसे गाया जा सकता है म्यूजिकल पोयम है इनिस फ्री एक जगें का नाम है जहां W.B. Yeats का बच्पन और टीनेज लाइफ बीती थी और अब ये उसे मिस कर रहे हैं I will arise and go now मैं उठूंगा और जाऊंगा and go to Innisfree और जाऊंगा Innisfree and a small cabin built there of clay and wattles made और वहां बनेगा एक छोटा cabin clay यानि मिट्टी और wattles यानि लकडी का 9 bean rows will I have there वहां वो खेती करेंगे और beans की 9 अलग अलग रोज बनाएंगे a hive for the honey bee वहां होगा एक beehive यानि मदुमक्खी का छत्ता and live alone in the bee loud glade और वहां अकेला रहूंगा मदुमक्खियों की आवाज सुनूंगा glade card होता है एक खुला स्थान जंगल में एक खुला स्थान तो इस first stanza से हमें ये idea लगा है कि William Butler Yeats peace की तलाश में है शान्ती की तलाश में है अब second stanza and I shall have some peace there मुझे वहां कुछ शान्ती मिलेगी for peace comes dropping slow धीरे धीरे वो peace वो शान्ती मेरे पास आएगी dropping from the wheels of the morning to where the cricket sings जैसे धीरे धीरे सुभे किसी ओढ़ने की तरहें परदे की तरहें धीरे धीरे ओस की बूंदे हटती हैं और जहां cricket गाते हैं cricket कीडे होते हैं जिंगुर there midnights all a glimmer and noon a purple glow वहां आधी राग चमचमाएगी टिम्टिमाएगी ग्लिमर करेगी और दौपहरी भी purple glow रोशनी देगी and evening full of the linnet's wings और शाम में जो linnet पक्षी होता है उसके पंखों की आवाज सुनाई देगी I will arise and go now अब मैं उठूंगा और फिर चला जाऊंगा ये line repeat हुई है first stanza में भी थी और अब third stanza भी सी से start हुआ है for always night and day I hear lake water lapping with low sounds by the shore मुझे पानी के गिरने की आवाज सुनाई देती है धीरे धीरे जैसे किनारे पर गिरता है shore यानि किनारा while I stand on the roadway or on the pavements gray जब भी मैं सड़क किनारे खड़ा होता हूँ footpath पर खड़ा होता हूँ तो मुझे वहाँ पर ऐसा imagine होता है कि मुझे पानी की आवाज आ रही है I hear it in the deep heart score उसे मैं सुनता हूँ दिल की गहराई से बहुत ही short और simple poem है total तीन stanzas है तीन quatrains है quatrains यानि एक stanza में total चार line है और language भी बहुत ही simple है I hope आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी यदि आप चैनल पे नए हैं तो subscribe करना ना भूले और share करें अपने friends के साथ यदि वीडियो पसंद आया तो like करें और भी किसी topic पे वीडियो चाहते हैं तो comment box में जरूर बताएं